Hello everyone, my name is Dr. Aditya Gupta. I'm a 2012 batch Amazonian. I did my MBBS from AIIMS Delhi, then I did my PG in pediatrics again from AIIMS Delhi, and I secured All India rank 17 in AIIMS May 2018, and I'm currently doing my DM in pediatric oncology from AIIMS New Delhi. So welcome to the oncology topic of the day series. Today we are going to just discuss a small bit about what the flow cytometry markers for B cell leukemia, T cell leukemias and myeloid leukemia. As you all know, as far as leukemias, acute, especially acute leukemias are concerned, there are two types of acute leukemias. It can be either ALL, that is acute lymphoblastic leukemia, or it can be either AML, which is acute myeloid leukemia. Now, brief introduction, how these leukemias develop. So, in our body, the hematopoietic stem cell divides into, initially regroups into either a lymphoid precursors, which then gives rise to your B cells and T cells, or a myeloid precursor. That myeloid precursor then further differentiates depending upon the growth signals it's getting, into either a megakaryoblast, which makes up your platelets, or into an erythroblast, which makes up your RBCs, or it divides into basophils and eosinophils, or it gets streamlined to form your GM precursors, that is granulocyte and monocyte precursors, that is your neutrophils and monocytes or macrophages. So the myeloid cells essentially can give rise to everything except your lymphoid cells. Lymphoid blasts give rise to your B and T cells, which are your lymphocytes. Now, after having discussed this brief intro into how the hematopoietic stem cell goes and form these actual normal cells, the malignancy, that is AML or ALL, simply when there will be lymphoid blast or there will be myeloid blast. There will be an impairment of differentiation. They won't be able to differentiate into this. There will be an impairment of differentiation, and then there will be excessive proliferation. Unki proliferative capacity, they bahut zyada tezi se grow karte hain, and they are immature. Impairment of differentiation se wo immature ho jate hain, and proliferative capacity bahut zyada grow karte hain, isliye leukemia ho jata hai. तो इनके ऊपर मार्कर्स कौन से होंगे? इनके ऊपर वही मार्कर्स होंगे यार जो कि बी और टी सेल्स के ऊपर होते हैं. एग्जैक्टली. तो बी सेल मार्कर्स आर CD10, CD19, CD20, CD22, 79, 21. अब तुम सोचोगे यार इतना ज़्यादा दिमाग कैसे लगाऊं यार, ये तो बहुत ज़्यादा लाइक वो हो गया. मोटा मोटा ये याद रखो कि 10, 20, 79, 22, ये मोटे मोटे याद रखने पड़ेंगे तुम्हें. सो दैट समथिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर, बट 20 इज़ वन थिंग दैट यू डेफिनेटली शुड रिमेंबर. Why? Because as you all know, there is an anti-CD20 antibody called rituximab. ठीक है, और ये बहुत commonly तुम्हारे exam से पूछा जा सकता है. Similarly, CD10, 20 के पास क्या है? 19, 20 का आधा क्या है? 10, 20 में आधा किया, half किया तो 10 हो गया, दो add कर दो तो 22 हो गया. 22 को 4 times, 20 से 4 times multiply कर दो, 79 हो गया. And CD21 भी याद रख लेना, because it is an EBV receptor. जो एप्सटीन बार वायरस होता है ना, वो CD21 के थ्रू एंटर करता है बी सेल्स में. एंड एज यू ऑल नो, EBV कॉजेस बी सेल लिम्फोप्रोलिफरेशन. सो ये चीज़ ऐसे करके याद रह सकती है, थोड़ा मुश्किल रहता है, आई अग्री, बट ये रट्टा मारना पड़ेगा. नाउ टी सेल मार्कर्स या तुम्हें पता है, 4 और 8 तो चलो सबको ही पता है. साइटोटॉक्सिक टी सेल्स होते हैं CD8, एंड हेल्पर टी सेल्स होते हैं CD4. अब 4 से 1 कम कर दो तो 3 हो गया, 1 बढ़ा दो तो 5 हो गया. तो 3, 4, 5 and 8, दीज आर योर टी सेल मार्कर्स. आई होप इट इज इजली अंडरस्टैंडेबल बाय ऑल. नाउ सर, माइलॉयड मार्कर्स आर कंसर्न, ये थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं, याद करना भी मुश्किल होता है. नाउ दे आर बिट कॉम्प्लिकेटेड. सो वट यू कैन डू इज दैट, आई लाइक आई टोल्ड यू, दे कैन डिफरेंशिएट इनटू मेगाकैरियोब्लास्ट, दे कैन डिफरेंशिएट इनटू एरिथ्रोब्लास्ट. तो पहले मेगाकैरियोब्लास्ट से शुरू कर देते हैं. या मेगाकैरियोब्लास्ट से क्या बनने वाला है? प्लेटलेट्स बनने वाला है. तो एक मार्कर तो याद करना बहुत आसान है, वॉन विलोबन फैक्टर, है ना? वी ऑल नो कि प्लेटलेट्स हैव वॉन विलोबन फैक्टर, एंड बेसिकली प्लेटलेट्स इन्वॉल्व इन कॉगुलेशन कैस्केड. वॉन विलोबन फैक्टर इज इन्वॉल्व इन कॉगुलेशन कैस्केड. तो वॉन विलोबन फैक्टर 41 एंड 61 याद कर लो. फिर हम आते हैं एरिथ्रॉइड ब्लास्ट पे. अगेन ये भी याद करना ना इतना मुश्किल नहीं है एक्चुअली में. यू ऑल नो कि RBCs के अंदर ना कार्बोनिक एनहाइड्रेज होता है. सो कार्बोनिक एनहाइड्रेज बिकम्स द मार्कर, फ्लो साइटोमेट्रिक मार्कर. और ग्लाइकोफोरिन ए होता है. दिस इज एज यू ऑल नो, अगर हम लोग RBCs में मेम्ब्रेनस डिसऑर्डर्स जब पढ़ते थे, जब हम लोग हेरिडिटरी स्फीरोसाइटोसिस पढ़ते थे, तो हम लोग पढ़ते थे अरे हाँ ग्लाइकोफोरिन ए RBC के मेम्ब्रेन में होता है, और इसमें डिफेक्ट्स होने की वजह से हेरिडिटरी स्फीरोसाइटोसिस हो सकता है एंड एवरीथिंग. तो ग्लाइकोफोरिन ए कार्बोहाइड्रेट्स तुम ऐसे याद रख सकते हो. नो एकदम एंड में डिफरेंस होता है GM, ग्रैनुलोसाइट मोनोसाइट प्रिकर्सर्स होता है. तो मोनोसाइट और माइलॉइड मार्कर्स जो कि बेसिकली न्यूट्रोफिल्स बना रहे हैं, दे विल बी एसेंशियली सिमिलर. 13, 33, 13, 33, ठीक है, CD34, CD34, ये सारे के सारे सिमिलरली कॉमन होंगे.
मोनोसाइट्स का अलग डिफरेंट क्या है, इसमें CD14 होता है, CD11 होता है, CD64 होता है, 14, 64, 11, 44 से याद करके तुम कर सकते हो। न्यूट्रोफिल्स में अलग होता है HLA-DR एंड HLA-CD117, एंड एज यू ऑल नो न्यूट्रोफिल्स मारते कैसे हैं, माइलोपेरोक्साइड से मारते हैं, तो MPO विल ऑलवेज बी प्रेजेंट इन माइलोइड ब्लास्ट। ये काफ़ी तुम्हें लोगों को मैंने आई हैव टोल्ड यू बिट इन टू डेप्थ इन टू इट बिकॉज आई एम यू नो आई एम डूइंग माई DMA पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी, बट अगर तुम्हें मोटा मोटा याद रखना है और जो तुम्हें कभी नहीं भूलना चाहिए वो है इसमें MPO, CD34 और HLA-DR, ये कभी मत भूलना, ठीक है। टी सेल का तो आसान है यार, 3, 4, 8, 5, ये तो नहीं भूलते लोग। बी का ना 20 से याद रख लो, 20 से एक कम किया तो 19 हो गया, 20 से चार किया तो 80 हो गया, और 20 से का आधा किया तो 10 हो गया, तो यही मार्क कर दें। CD20, CD19, CD80 से एक कम कर दो, यहाँ से एक कम किया था तो 79, और CD10। मैंने तो ऐसे करके याद किए थे, एक दो बार पढ़ने से यू विल बी एबल टू रिमेंबर देम। टी इज़ ईजिली रिमेंबरेबल, एंड माइलॉइड में यार MPO, CD34 एंड HLA-DR, बस ये याद रख लो। बाकी इज़ फॉर समवन हु इज़ वेरी मच इनटू ऑन्कोलॉजी। थैंक यू।